So my friend's little sister actually said that, and I found it really sweet. I just couldn't say no. Assalamu alaikum everyone and welcome to Afan's Vlog 3. Hope you enjoy. आज संडे है और मैंने दूसरा व्लॉग आज अपलोड किया है। सुबह 5:30 बजे सोया था, सुबह पहले 9 बजे उठ गया था। इस वक्त डी वाला डेड हूँ मैं तो। Still a day scholar. हम बेचारी लिफ्ट में लेके जा रहे हैं। आया जरा आयल की शक्ल देख लेते हैं। दीदा आखिरी दीदा चेहरे पे कितना नूर था। बहुत नूर था, सीधे जन्नत में जाएंगे। Oddly satisfying. यार हमारी दालों में इतना तेज होता है। कौन सी दालों में? जो भी दाल सालन जो भी है कहाँ पे? इतना तेज होता है कि यूएसए आगे हमला कर सकते हैं। इराक से ज़्यादा तेज, इसलिए तो सिक्योरिटी है। गधे क्यों नहीं है? Ahmed is giving zero shits right now. Because he's awesome. पिछले कोई 2 दिनों से बारिश हो रही है और काफ़ी क्लाउडी सा मौसम हुआ है। I've been trying to do one shot but apparently possible नहीं हो रहा था। आज धूप निकली हुई है, देखते हैं ट्राई मारते हैं। बट उससे पहले I need to go take a bath and get ready। सब तुम कहाँ से इतनी जल्दी तैयार होके आ गए हो? सुबह उठे जब थे तो टाइम वेस्ट करने में तैयार हो जाते हैं। टेट के दिन फेसबुक यूट्यूब खाने से ना मारो, आता हूँ। जो था वो ये था। सफ़ेद जूते पहन तो लिए हैं बट ये कैसे क्रॉस करूँगा? तो बेसिकली मैं एक यूथ इम्पैक्ट की एक मीटिंग पे गया हुआ था। कल एक्चुअली एक इवेंट है। आई विल बी बेसिकली कवरिंग द इवेंट। वो इवेंट क्या है ये आप लोगों को अगले ब्लॉग में ही अपडेटली पता चलेगा।